जी, अब मैं आपको इसका डेमो दे रहा हूँ। ये हमारी प्रोडक्ट है लाउड इलेक्ट्रिक कार हॉर्न। इसमें आपको मैं बता देता हूँ क्या क्या चीज़ें आती हैं। एक ये लाउड स्पीकर आता है, एक ये माइक है, और एक ये इसके हॉर्न के अंदर जो मोड सेलेक्ट करने के लिए और वॉल्यूम ऑन ऑफ करने के लिए इसका ये है। ठीक है जी। इसको अब हम ऑन करने के लिए इसके अंदर जो वायर्स हैं, ये दो ब्लू वायर्स हैं, इसको हम स्पीकर के साथ कनेक्ट कर देंगे, लाउड स्पीकर के साथ। और एक ये ब्लैक और रेड वायर है, ये हम जो बैटरी की वायर्स होती हैं उसके साथ कनेक्ट करेंगे। ठीक है जी। अब उसके बाद इसको यहाँ से, ये इसका वॉल्यूम का बटन है ऑन और ऑफ़ करने के लिए, ये यहाँ से ऑन ऑफ होता है। अब इसके आपको मैं साउंड सुनवाता हूँ इसकी हॉर्न्स की, ये आप देखिएगा। अब अगर आप ये यूज़ करना चाहें, बात करना चाहें, हेलो हेलो, तो यहाँ से आप माइक से बात कर सकते हैं। ठीक है जी, थैंक यू।